तो आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे क्रॉम्पटन का अर्नो न्यू 15 लीटर्स का वाटर हीटर। तो अगर आप भी ये वाटर हीटर परचेज करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, क्योंकि मैं आपसे बात करने वाला हूँ उसके कुछ खास फीचर्स और डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इससे पहले कि मैं आपको ये वाटर हीटर बॉक्स से बाहर निकाल कर दिखाऊं, मैं आपको बता दूं, अगर आप इस वाटर हीटर को अमेजोन से परचेज कर रहे हैं तो ये आपको पड़ेगा 5200 रुपीज का। तो अब आपको ये गीजर बॉक्स से बाहर निकाल कर दिखा देते हैं और उसके बाद बात करते हैं इसके कुछ खास फीचर्स और डिटेल्स के बारे में। तो ये आपका वाटर हीटर है, आप इसको अच्छे से देख लो। यहाँ पर वाटर हीटर देखने में कैसा लग रहा है। तो अब बात करते हैं इस गीजर के कुछ खास क्वालिटीज के बारे में, उसके कुछ खास फीचर्स के बारे में, और आपको बताते हैं कि आपको इसमें क्या क्या खास चीजें मिलने वाली हैं। तो सबसे पहली चीज तो यहाँ पर आपको पता ही है कि यहाँ पर आपको ह्यूज वाटर कैपेसिटी साइज मिल जाता है, जो कि 15 लीटर्स का है। तो ये आपको काफी ज्यादा हेल्प करेगा अगर आप काफी देर तक नहाने का शौक है और शावर ऑन करके नहाते रहते हो काफी देर तक, तो ये काफी देर तक आपके टैंक में गर्म पानी रह पाएगा, तो आप आराम से नहा पाओगे। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो इसका स्टोरेज टैंक है वो बना है ड्यूरेबल नैनो बॉन्ड पॉलीमर टेक्नोलॉजी से, जो कि हेल्प करता है पानी को काफी देर तक गर्म रहने में। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है इस गीजर का। और इसके अलावा यहाँ पर आपको इस गीजर में मिल जाती है सेफ्टी वाल्व, जो कि प्रेशर को कंट्रोल करती है और वाटर को डिस्चार्ज कर देती है अगर प्रेशर ओवरशूट्स कर जाता है एक लिमिट से। तो जो सेफ्टी वाल्व होती है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है अगर प्रेशर जो है वो एक सेट लिमिट से ऊपर निकल जाता है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको पॉलीमर का और कॉपर का हीटिंग एलिमेंट मिल जाता है, जो कि फास्टर हीटिंग में हेल्प करता है और इस गीजर को लॉन्गर लाइफ देता है। और साथ ही साथ ये इसकी बॉडी में जंग लगने से भी रोकता है, तो ये करोजन फ्री इसको बना देता है। तो ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है। तो अब इस गीजर को वॉशरूम में फिट कर कर भी दिखा देते हैं, ताकि आप देख पाओ कि वॉशरूम में गीजर देखने में कैसा लग रहा है, उसका लुक कैसा आ रहा है। तो यहाँ पर ये वाटर हीटर मैंने वॉशरूम में फिट करवा लिया और देखने में काफी ज्यादा अच्छा लुक ये दे रहा है, काफी बड़ा है और काफी देखने में अमेजिंग लुक दे रहा है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आप टेम्परेचर को 25 डिग्री सेल्सियस से लेकर 75 डिग्री सेल्सियस तक के बीच में सेट कर सकते हो। तो काफी ज्यादा अच्छा रेंज दिया गया है टेम्परेचर कंट्रोल के लिए आपको। और वारंटी की अगर बात करें तो वो आपको मिलती है 2 साल के इस प्रोडक्ट पर और 7 साल के इसके टैंक पर। तो ओवरऑल आपको काफी ज्यादा अच्छा प्रोडक्ट मिल रहा है क्रॉम्पटन कंपनी की तरफ से, जिसकी वजह से अगर आप इसकी रेटिंग भी चेक करोगे अमेजोन पर तो वो भी काफी ज्यादा अच्छी है। इसको मिलते हैं 4 स्टार आउट ऑफ 5, जो कि काफी ज्यादा अच्छे माने जाते हैं। तो अगर आपको भी ये वाटर हीटर परचेज करना हो तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जाकर वहां से इसको परचेज कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।